हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आई हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ मुनक्का के फायदे। आइए जानते हैं इसके बारे में। मुनक्का अंगूर का सूखा हुआ रूप है। ये मीठा, गूदेदार और पित्तनाशक है। आइए जानते हैं इसके फायदे। कब्ज होने पर 10 मुनक्के एक गिलास दूध में उबाल लीजिए। रात को सोते समय उबले हुए मुनक्के खाकर ऊपर से गर्म दूध पीने से कब्ज में राहत मिलती है। 5 मुनक्के लेकर उसके बीज निकाल लें। अब इन्हें तवे पर भून लें और इसमें काली मिर्च का पाउडर मिला लें। इन्हें कुछ देर चूस कर चबा लें। ऐसा करने से खांसी में इंस्टेंट रिलीफ मिल जाता है। मुनक्का खाने से किसी भी प्रकार की शारीरिक कमजोरी दूर होती है और शरीर हष्ट पुष्ट होता है। मुनक्के में आयरन काफी अधिक मात्रा में होने के कारण ये खून की कमी यानी अनीमिया रोग को दूर करने में भी बहुत सहायक है। सिर दर्द या माइग्रेन का दर्द होने पर 20 मुनक्के 1 कप पानी में कुछ देर भिगोकर बाद में छानकर पीने से सिर का दर्द ठीक हो जाता है। अगर आपको पेशाब रुक रुक कर आता है तो 1 कप पानी में 10 से 15 मुनक्के रात को भिगोकर सुबह मसलकर छानकर पीने से पेशाब खुल कर आता है। दूध के साथ मुनक्के को खाने से सर्दी जुकाम में भी बहुत राहत मिलती है। 4-5 मुनक्के पानी में भिगो कर लेने से चक्कर आने बंद हो जाते हैं। बच्चे अगर रात को बिस्तर पर पेशाब करते हैं तो उन्हें 2-3 मुनक्के के बीज निकालकर उसमें 1 काली मिर्च डालकर रात को सोने से पहले दे दीजिए। 15 से 20 दिन इस उपाय को उपयोग कीजिए, बहुत ही फायदा होगा। अगर आप वेट लूज करना चाहते हैं तो रोज सुबह नाश्ते के रूप में दूध और मुनक्के खाइए। इससे फैट जल्दी बर्न होता है और मेटाबॉलिज्म रेट भी बढ़ता है। मुनक्का खाने से स्ट्रेस और डिप्रेशन दूर होता है और दिमाग शांत होता है। मुनक्के को दूध के साथ खाने से पुरुषों में होने वाली सेक्स प्रॉब्लम जैसे शीघ्र पतन, स्वप्न दोष आदि से भी छुटकारा मिलता है। बुखार के बाद अगर भूख ना लगे तो मुनक्का, नमक और काली मिर्च को गर्म करके खाने से भूख लगनी शुरू हो जाती है। मुंह में छाले होने पर 8 से 10 मुनक्के रात को भिगो कर रख दें। सुबह मुनक्के फूल जाने पर इन्हें चबा चबा कर खा लीजिए। मुंह के छाले और जख्म ठीक हो जाएंगे और मुंह से आने वाली दुर्गंध या सांस की बदबू भी ठीक हो जाएगी। अगर बार बार पानी पीने के बावजूद भी आपकी प्यास ना बुझे तो मुनक्के को मिश्री के साथ मिलाकर दिन में 2-3 बार खाइए। इससे आपको बहुत फायदा होगा। मुनक्के का सेवन करने से बच्चों को स्तनपान कराने वाली महिलाओं की स्तनों में दूध की क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों ही सुधर जाती है। भुने हुए मुनक्के में लहसुन मिलाकर लेने से पेट की रुकी हुई गैस बाहर निकल आती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ। मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें। थैंक यू।